ठीक है, मैं भी उसका सिलेक्शन है और मैं भी आपका सिलेक्शन है। हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हेलो, गुड मॉर्निंग सर। यस, नेक्स्ट टॉपिक इज नॉन न्यूट्रिटिव कंपोनेंट ऑफ डाइट। सी, नॉन न्यूट्रिटिव कंपोनेंट ऑफ डाइट, नॉन न्यूट्रिटिव कंपोनेंट ऑफ डाइट मीन्स विच डू नॉट प्रोवाइड एनर्जी और कैलोरीज। इससे पहले हम लोग न्यूट्रिटिव कंपोनेंट ऑफ डाइट स्टडी कर रहे थे, जिसमें इन न्यूट्रिटिव कंपोनेंट ऑफ डाइट देयर मीन्स दे प्रोवाइड एनर्जी और कैलोरीज, बट इन नॉन न्यूट्रिटिव कंपोनेंट ऑफ डाइट मीन्स दैट डू नॉट प्रोवाइड एनर्जी और कैलोरीज। ऐसे डाइट जो हमको एनर्जी या कैलोरीज प्रोवाइड नहीं करते हैं। जनरली फॉर एग्जाम्पल यू कैन टेक फाइबर और रफेज, वाटर, कलर कंपाउंड्स, फ्लेवर कंपाउंड्स, प्लांट कंपाउंड, दीज आर द नॉन न्यूट्रिटिव कंपोनेंट्स ऑफ डाइट। फाइबर और रफेज, जनरली फाइबर और रफेज आर नॉन न्यूट्रिटिव वैल्यूज एंड इट इज इंक्लूडेड इन नॉन न्यूट्रिटिव कंपोनेंट्स ऑफ डाइट, सो इट इज इनडाइजेस्टेड पार्ट ऑफ द फूड। ये ऐसा फूड है जो इनडाइजेस्टेड, मतलब कभी भी डाइजेस्ट नहीं होते हैं। जनरली इट कैन नॉट बी डाइजेस्टेड बाई ह्यूमन इंटेस्टिनल ट्रैक, इट कंसिस्ट ऑफ वाटर एंड इम्प्रूव्स इंटेस्टिनल फंक्शन बाई एडिंग बल्क ऑफ फूड्स, इट सेटिस्फाइड द एपिटाइट, इट हेल्प्स टू करेक्ट द डिजॉर्डर्स ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन्स, इट प्रिवेंट्स कॉन्स्टिपेशन। रफेज और फाइबर कैन बी डिवाइडेड इन टू कैटेगरीज, इसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, सॉल्यूबल एंड इनसॉल्यूबल। रफेज क्लासिफाइड इन टू पार्ट्स, सॉल्यूबल एंड इनसॉल्यूबल फाइबर्स। सॉल्यूबल फाइबर्स which are soluble in water, that means soluble fiber. Insoluble fiber cannot dissolve in water. So the soluble fiber reduces the blood sugar fluctuations and lowers cholesterol. And insoluble fiber is a good stool softener. Usually 30 grams of fiber is recommended for an adult per day. एक एडल्ट को कम से कम 300 ग्राम आपके ग्राम्स यूज कर सकते हैं। सो फाइबर इज हेल्पफुल इन डिक्रीजिंग द रिस्क ऑफ हार्ट डिजीज एंड इन प्रिवेंटिंग सर्टेन टाइप ऑफ कैंसर्स। सोर्सेस जनरली होल व्हीट, फ्रेश फ्रूट्स, रूट वेजिटेबल्स, ओट्स, कनेक्टिव टिश्यूज। वाव, अंकिता सिंह, यू हैव गिवन सो मेनी डाइट्स बट दीज आर नॉट नॉन न्यूट्रिटिव कंपोनेंट ऑफ डाइट। प्लीज पेस्ट योर फोटोज अबाउट नॉन न्यूट्रिटिव कंपोनेंट ऑफ डाइट। यू हैव नो नॉन न्यूट्रिटिव फोटोग्राफ्स, अंकिता सिंह, एंड व्हाट अबाउट रश्मि? Yes, sir. You have pasted photos too cute on your WhatsApp. Yes, sir. Okay, next non-nutritive component of diet is water. Water in the blood helps in the transportation of nutrients. I have already taught you about that. So water is also significant in the excretion of waste products, so it is helpful in the digestion process also, so it maintains your body temperature. Next one is color compounds.
after water. Color compound a food, or you can say diet, made for more appetizing and attractive by the white reflection of colors made possible through pigments. So natural pigments are found in fruits and vegetables. Fruits and vegetables mein natural pigments paaye jaate hain. The colors derived from animal products and grains are less bright. There are various colors derived from fruits and vegetables. Next one is flavor compounds. This is also non-nutritive component of diet. Flavor compound derived from both nutritive and non-nutritive component of diet. ये दोनों ही conditions में applied होते हैं. Nutritive and non-nutritive component of diet में इसको include किए गए हैं. Sometimes it becomes very difficult to know the source of the specific flavor. Just like an acidic food provides sour taste, while an alkaline one provides a bitter taste. That is the example for flavor compounds. Next one is plant compounds. Plant compound is also non-nutritive component of diet, but in this color compound and flavor compound both are mixed. There are some plants which contains other non-nutritive substances. When these substances are ingested, they may have beneficial or harmful effects. There are many compounds that inhibit cancer. There are also a number of harmful substances in plants which have harmful effects. Excuse me, sir. Yes. Sir, आपका वीडियो पॉज हो गया था. वीडियो ऑडियो दोनों. Yes, सुनाई दे रहा है अब. हाँ, अब सही है सर. Okay. Plant compounds, both are mix up of flavor compounds and color compounds. Plant compounds ऐसे compounds हैं जिनके अंदर color compounds और flavor compounds दोनों ही added होते हैं, mixup होते हैं. And it contains other nutritive substances also. And when these substances are ingested, they may have harmful effects also and beneficial also. Benefit भी हो सकते हैं और harmful भी effect हो सकते हैं. If you are taking excess, then it will be harmful effects. There are many compounds that inhibit cancers. There are also a number of harmful substances in plants which have harmful effects if ingested in excess. अगर हम excess में लेते हैं, ऐसे conditions में आपके plant compounds भी harmful हो सकते हैं. So if it is taken in excess quantity, then it may increase heart rate, secretion of stomach acid, lead to excessive urination. ये problems occurrence होते हैं if you take excess. Next topic, according to your syllabus, is healthy weight. It is also most important topic. Eating for weight control. Eating for weight control. In this topic, one topic comes healthy weight. ईटिंग फॉर वेट कंट्रोल में डिफरेंट टाइप के टॉपिक्स इसमें इंक्लूडेड हैं. ए हेल्दी वेट, द पिटफॉल ऑफ डाइटिंग्स, फूड इंटॉलरेंस एंड फूड स्मिथ. ये जो है टॉपिक जो होते हैं इसके अंदर इंक्लूडेड है ईटिंग फॉर वेट कंट्रोल के अंतर्गत. इसमें फर्स्ट टॉपिक हम इसमें ले रहे हैं हेल्दी वेट. हेल्दी वेट मीन्स ए पर्सन who has healthy weight leads a healthy life. ऐसा व्यक्ति
जो हेल्दी वेट को लीड करता हो और हेल्दी लाइफ में जीता हो, या सर्वाइवल सर्वाइव फ्रॉम द डिफरेंट टाइप ऑफ डिजीजेस और डिफिशियंसिस, दैट मींस हेल्दी वेट मींस एन इंडिविजुअल हु हैज हेल्दी वेट लीड्स ए हेल्दी लाइफ विथ ए रिड्यूस ऑफ रिस्क ऑफ डिजीजेस. मतलब ऐसा व्यक्ति हेल्दी वेट उसी को माना जा सकता है जिस व्यक्ति के अंतर्गत डिजीजेस न हो या डिजीजेस को वो कंट्रोल करने की कैपेसिटी यानी इम्यूनिटी पावर, इम्यूनिटी जो फॉर्मेशन है उसके अंदर वो अच्छी हो, वही व्यक्ति हेल्दी वेट में इंक्लूडेड हो सकते हैं. इट मीन्स दैट इफ एन इंडिविजुअल हैज ए हेल्दी वेट ही कैन लीड ए हेल्दी लाइफ. ऑन अदर हैंड यू कैन से इफ एन इंडिविजुअल हैज एन अनहेल्दी वेट बी इट अंडर वेट और ओवर वेट. जो अनहेल्दी होंगे अंडर वेट भी हो सकते हैं, दैट यू कैन से माल न्यूट्रिशन रिलेटेड. एंड ओवर वेट मीन्स यू कैन से ओबीस, ओबीस के अंतर्गत भी आते हैं. ऐसे लोग हेल्दी वेट्स में के अंतर्गत इंक्लूड किए जाते हैं. हेल्दी वेट जनरली अकॉर्डिंग टू द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के अकॉर्डिंग ऐसा माना जाता है कि ए हेल्दी वेट इज कंसिडर्ड टू बी वन दैट इज बिटवीन 19 to 25 BMI means body mass index. According to this method, healthy weight को measure करने के लिए दो method applied किए जाते हैं, height and weight chart. Height and weight chart, and secondly BMI, body mass index. बॉडी मास इंडेक्स के अनुसार हम हेल्दी वेट को एनालिसिस कर सकते हैं, कंसीडर कर सकते हैं. सो फॉर हेल्दी वेट वी कंसीडर्ड हाइट एंड वेट चार्ट के थ्रू हम लोग हेल्दी वेट अनुमान लगा सकते हैं. और दूसरा मेथड है BMI, बॉडी मास इंडेक्स के थ्रू हम हेल्दी वेट को जान सकते हैं. सो अकॉर्डिंग टू BMI, एक्चुअल आइडियल बॉडी वेट इज इंक्लूडेड near about 19 to 25 average weight, that means body healthy weight. Between 25 to 29 के बीच में एडल्ट जो कंसिडर्ड होते हैं वो ओवर वेट में चले जाते हैं. And if the BMI is excess than 29 से अगर excess हो जाते हैं, that means maybe obese, यानी मोटापा जिसको बोलते हैं, obese के अंतर्गत include किए जाते हैं. So you can also check your healthy weight. आप अपने healthy weight को check कर सकती हैं या कर सकते हैं according to height and weight chart. Means first of all you check your height. And then according to height, your weight is also calculated. आपके height के अनुसार ही weight भी होना चाहिए. अब ऐसा नहीं है कि 3 foot की height हो या 4 foot की अगर height है तो 80 kilo वजन हो, ऐसा नहीं होना चाहिए. तो वो healthy weight में considered नहीं होगा, automatic वो मोटापे में obese में considered हो जाए. According to height ही आपका weight भी होना चाहिए. जैसी हमारी height है उसी के अनुसार weight होता है. That is the height and weight chart and body mass index. Body mass index find out करने के लिए हम लोग generally एक formula use करते हैं BMI के लिए. Weight in kg for BMI. Weight in kg divided by height. मीटर पर स्क्वायर, ठीक है, हाइट इन मीटर पर स्क्वायर. अब इसको आप दूसरे तरीके से लिख सकते हैं, वेट इन केजी बाय हाइट इनटू हाइट. अब आप अपना BMI
कैलकुलेट कर सकती हैं या कर सकते हैं। इस तरह से आपका कैलकुलेशन होता है। अगर इस बीएमआई के अंतर्गत आप आती हैं यानी 19 to 25, दैट मीन्स यू आर हेल्दी वेट। आइडियल बॉडी वेट जो होते हैं उसको हम मान सकते हैं 19 to 25। इफ यू आर कंसिडरिंग लेस देन 18 से अगर बिलो होती हैं, देन यू मे बी कम इन माल न्यूट्रिशन और यू कैन से अंडर वेट। तब उस कंडीशन में आप अंडर वेट में चली जाएंगी, यानी जब आपकी बीएमआई 18 से बिलो हो तो यह आपको मान लेना चाहिए कि यू आर मे बी इन अंडर वेट और यू मे बी कंसिडर्ड विद द माल न्यूट्रिशन। सो मस्ट यू टेक योर केयर ऑन योर हेल्थ और वेट, हेल्थ वेट, दैट मीन्स आइडियल बॉडी वेट रिलेटेड टू 19 to 25, 19 से 25 के बीच में ही होना चाहिए आपका आइडियल बॉडी वेट अकॉर्डिंग टू बीएमआई होना चाहिए। अगर इसके अंदर इंक्लूडेड है देन यू मे बी हेल्दी वेट। सो यू कैन सी योर बॉडी चार्ट वेट। देखिए, ईटिंग फॉर वेट कंट्रोल, वेट कंट्रोल को कंसीडर करने के लिए, हेल्दी वेट को मेंटेन करने के लिए, बॉडी को हेल्दी लाइफ लीड करने के लिए हमको डिफरेंट टाइप के मेथड अप्लाई करने पड़ते हैं। जनरली वी अप्लाइड हाइट एंड वेट चार्ट फर्स्टली, सेकेंडली बीएमआई बॉडी मास इंडेक्स। अकॉर्डिंग टू बॉडी मास इंडेक्स हियर आई हैव रिटन 19 to 25, दैट मीन्स आइडियल बॉडी वेट, एंड एबव 25 to 29 मे बी कम्स इन ओवरवेट, and above than 29 that means they comes in obese। इस तरह से लोग अगर इस BMI के अंतर्गत आते हैं obese में consider किया जाता है। if below than 18, अगर 18 से below अगर आते हैं तो ऐसे लोगों को हम underweight में consider करते हैं। ये आपका normal weight माना जाता है 25 to 29, इसको consider आप वो करने चाहिए। अगर इस स्टडिंग लाइफ में आपकी वेट अगर नॉर्मल वेट में कंसीडर अगर नहीं होती है, दैट मींस यू मे बी कम्स इन डिफरेंट टाइप ऑफ डिफिशियंसीज, डिफरेंट टाइप के डिफिशियंसीज में आप इंक्लूड हो सकती हैं। सो अकॉर्डिंग टू WHO क्राइटेरिया, अंडरवेट, हेल्दी एंड नॉर्मल वेट, ओवरवेट एंड ओबिसिटी बाय BMI चार्ट इज इफ लेस देन 18.5, then you may be underweight. Normal weight 18.5, it means near about 19 to 25, 24.9 means 25, you may be normal weight. That is the ideal body weight also. And overweight above than 25 से above अब चलते हैं तो 29.9 means near about 30 तक आप overweight में होंगे, और 30 से अबव में जाते हैं तो ओबीज में आएंगे। इसमें भी क्लासिफिकेशन है, ओबिसिटी क्लास 1, ओबिसिटी क्लास 2, ओबिसिटी क्लास 3, तीन ग्रुप में बांटे गए हैं। तो ओबिसिटी क्लास 1 में यानी ओबीज, ओबिसिटी क्लास 1 के कंडीशन में आपकी बनती है 30, क्लास 1 में 32 to 34.9 यानी 30 से 35 के बीच में 32-35 की क्राइटेरिया के अंतर्गत अगर आप आती हैं तो ओबिसिटी क्लास 1 में कंसीडर की जाएंगी। और अबव देन 35 to 40 यू मे बी कम्स इन क्लास 2, एंड अबव देन 40 अगर 40 से ऊपर आप पहुंच जाती हैं अबव, देन यू मे बी इन ओबीस, तब आपको ओबीज में कंसीडर किया जाएगा। ओबिसिटी क्लास 1 में यू कैन रिड्यूस योर वेट अकॉर्डिंग टू योर ओवरवेट, ओवरवेट के में आप अपने आप को ला सकती हैं, उससे भी कम नॉर्मल वेट में भी कंडीशन में जा सकती हैं, 19 to 25 में भी पहुंच सकती हैं अगर आप डिफरेंट टाइप की एक्सरसाइजेस, डाइटिंग की कंडीशंस अपनाती हैं तो यू मे बी कम्स इन दैट।
नेक्स्ट ऑफ पॉइंट्स इन हेल्दी वेट, हाउ टू कंट्रोल योर वेट, अपने वेट को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? मेथड्स, to control body weight. Methods to control body weight, healthy body weight को कैसे आप control कर सकते हैं? First, set an appropriate goal. Appropriate goal means firstly you should set an appropriate goal, how much weight you want to reduce or you want to lose. आप कितना weight reduce करना चाहती हैं उसको पहले आप target बनाइए, and then you do different type of activities while setting the goal. You should know about your capacities and limitation also. आपकी capacity और limitation कितनी है इसके बारे में भी जानने का प्रयास करें. So your goal should be achievable. अब ऐसा नहीं है कि अगर आपकी weight body BMI 40 है तो अब ऐसा भी आप ना बना लें target कि बिल्कुल आप harass हो जाएं. तो उतना ही आप उसी लिमिट के अनुसार, उसी लिमिटेशन के अनुसार, कैपेसिटी के अनुसार आपको गोल बनाना चाहिए कि आप कम से कम ओबेसिटी क्लास 1 तक आ जाएं. दैट इज आल्सो अचीवेबल पॉइंट. इफ यू आर ओबेसिटी अप टू ओबेसिटी क्लास 1, देन यू मे सेट एन एप्रोप्रिएट गोल अप टू द आईडिया ओवरवेट. ओवरवेट के कंडीशन तक आप अपने आप को अप्लाई कर सकते हैं. That is a set an appropriate goal. Means you make a task. Task आपको बनाना चाहिए जिससे कि आप अपने healthy body weight को control कर सके. Lay stress on health. Not on weight. Lay stress on health, not on weight. Means that losing weight for health rather than appearance can make it easier to set reasonable goals. From the point of view of health, you should make efforts to achieve or maintain a body mass index between the range of 18.5 to 24.9. that means ideal body weight, normal weight. So if your BMI or waist measures beyond these limits, you may be at a risk of contracting various diseases. So from the point of view health, try to maintain these limits. So that is the lay stress on health, not on weight. Cut your calories. Cut your calories. To control your body weight, healthy weight, अपने body weight को control करने के लिए इस method का भी हम लोग use करते हैं. Calories मीन्स इनर्जी कैलोरीज को हम रिड्यूस करने का प्रयास करते हैं और डाइटिंग को हम रिड्यूस करते हैं. कैलोरीज हम अपनी डाइटिंग को कट करते हैं. एंड सो इट इज अ सिंपल प्लान टू फॉलो. जस्ट कट योर सब्ट्रैक्ट मानी 100 कैलोरीज ए डे. इन दिस वे यू कैन रिटर्न टू योर सेट गोल्स. इस तरह से आप अपने को सेट गोल्स तक आप रिटर्न हो सकते हैं.
नेक्स्ट एक्टिव लाइफस्टाइल, एक्टिव लाइफ स्टाइल। जनरली एन एक्टिव डायनामिक लाइफ स्टाइल प्लेस ए पर्टिनेंट रोल इन कंट्रोलिंग वेट। इफ यू वॉन्ट, जनरली स्कूल चिल्ड्रेन शुड प्रिफर टू वॉक टू स्कूल इंस्टेड ऑफ गोइंग बाय कार और मोटर बाइक इंस्टेड ऑफ एलिवेटर्स। दे शुड टेक स्टेयर्स। इफ दे वॉन्ट टू स्विच ऑफ द टीवी they should not use a remote control but should do this physically. They should not watch TV for more hours. Instead of watching TV for more hours, they should play outdoor games. Generally students are already watching TVs, computers, laptops, so stop this and use to reduce your body weight by playing activities. Okay. Hello. Yes, sir. Next, different points here. Bring your support, bring out support, yogic exercises, avoid fatty foods, avoid junk and fast foods, avoid overeating. These are the points. Means, if you are not doing, just like avoid overeating, generally, बहुत बच्चे ऐसा है जिस दिन अपने घरों में डाइट्स जो होते हैं अच्छी बन जाती है, वह पकवान बन गया, समझ लो डाइट ओवर ईटिंग डाइटिंग हो जाती है। ओवर ईटिंग का मतलब है जहाँ दो चपाती दो पूरी खानी चाहिए वहाँ 8-10 खाएंगे लोग, आप पूरा पेट भर के खा लेंगे और स्टमक जो होगा बिल्कुल नो वैकेंट फॉर एक सिंगल ग्लास ऑफ वाटर्स, उनके पेट में इतनी जगह भी नहीं रह जाती कि एक गिलास पानी पी सके, ऐसी भी कंडीशन हो जाती है। दैट इज ऑल्सो ए कंडीशन ऑफ ओवर ईटिंग। और ओवर ईटिंग करने के बाद फिर वो अपने आराम से सो जाते हैं। दैट इज द मीन्स हेल्दी बॉडी वेट। ये आपके हेल्दी बॉडी वेट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसलिए टू अवॉइड ओवर ईटिंग। ऑल्सो डोंट ईट स्मॉलर मील्स फ्रिक्वेंटली। जनरली इफ यू आर वॉचिंग टीवीज और यू कैन से हरी इन स्कूल गोइंग्स, अगर स्कूल जाने में हम लोग हरी अप होते हैं तो देखा कीजिए आप लोग, जनरली बच्चे क्या करते हैं तुरंत हाथ में लेंगे खाना और खाते हुए निकल भाग जाते हैं। दैट इज ऑल्सो ए मील्स टेकिंग फ्रिक्वेंटली। सो अवॉइड ईटिंग स्मॉलर मील्स फ्रिक्वेंटली टू अवॉइड एडिंग एक्सेस फैट टू द बॉडी। ऐसे कंडीशन में क्या होता है, हम लोग एक्सेसिव फूड्स ले लेते हैं। अवॉइड रिच कार्बोहाइड्रेट्स टू लूज वेट। अवॉइड रिच कार्बोहाइड्रेट फूड्स बट इट डज नॉट मीन दैट यू शुड नॉट टेक कार्बोहाइड्रेट्स एट ऑल। अब इसका मतलब ये नहीं है कि कार्बोहाइड्रेट्स ना लें, बिकॉज कार्बोहाइड्रेट इज द सोर्स ऑफ एनर्जी। आपका कार्बोहाइड्रेट जो है एनर्जी का सोर्स माना जाता है, इसलिए ऐसा भी नहीं है कि आपको नहीं लेना है। डोंट स्किप मील्स। जो हम लोग डाइट्स लेते हैं उसको छोड़ना भी नहीं चाहिए। अब यह नहीं कि सुबह का खाना छोड़ दिए, डाइटिंग छोड़ दिए आपने, और आफ्टरनून के कंडीशन में जो मील है एक्सेस आपने ले लिया, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। सो डोंट स्किप मील्स such as breakfast, lunch and dinner. If you skip your meal, the next time you will definitely indulge in overeating, which may lead to obesity. अक्सर ऐसा होते हैं जब हम लोग सुबह डाइट्स नहीं लेते हैं तो दोपहर में डाइट एक्सेस ले लेते हैं। ओके, नेक्स्ट क्लास इज वेटिंग फॉर यू।
हेलो 10 मिनट है यार, अभी सर गए। दीपिका कौन सी बुक लगती है? मैं तो अभी उससे पढ़ रही हूँ, क्या कहते हैं वो, सरस्वती पब्लिकेशन की, हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन। सर दूसरी बुक से पढ़ाते हैं। रचना सागर की बुक लिस्ट में आया था ग्रुप में, रचना सागर की। इस सर पे लक्ष्मी पब्लिकेशन से ही पढ़ा रहे हैं। तुम लोग बुक ले लिए हो? हाँ बुक तो लिए, लेकिन मैं सरस्वती पब्लिकेशन की ली। बलिया में दुकान खोल रही है रितिका? कॉपी किताब की तो खुली नहीं होगी, मैं तो पहले ही ले ली थी, मतलब सारा मेरा बस फिजिकल नहीं मिल पाया था उस टाइम, बाकी सब मिल गया है। हमें 8 मिनट पहले गए छोड़ के क्लास। चलो चलो, आएंगे नहीं क्या? नहीं हो गई पढ़ाई। लेफ्ट किया जाए।